तो मैनू समझ नहीं आती बीबी जगीर कौर जी बहुत सत्कारयोग ने, चार बार एस जी पी सी के प्रधान रह चुके ने, कैबिनेट मंत्री पंजाब रह चुके ने, होर बड़े लाहा उन्होंने श्रोमणी अकाली दल के नाँ के उत्ते श्रोमणी अकाली दल के राज दे विच उन्होंने लए ने। तो अज वो कहिंदे ने जी डेरा सिरसा और फलाना और गुजियां गल्लां जिहड़ियां वी उन्होंने सामने गुजियां गल्लां ने, मैं समझदा कि यही हाल दिल्ली च होया सीगा कि दिल्ली दे विच जदों तिकर ते सरदारियां लईयां, अगे पिछे बत्तियां वाली गड्डियां चलाईयां, मंत्रियों का दर्जा लिया, अहुदियां माणे, अपनी जमीनां सिद्धियां कराईयां, उदों तक श्रोमणी अकाली दल सही सी। जदों उन्हां दा राह जिहड़ा दूजा लभण की कोशिश करदे ने तो श्रोमणी अकाली दल एकदम माड़ी हो जाती है। मैं इहो जिहे लोगों की सोच तो बड़ा हैरान हाँ। श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की चोणां काफ़ी विवाद विच ने। इस बार अपनी ही पार्टी तो बागी सुर विखाउंदे होए बीबी जगीर कौर जिहड़े ने ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ ਹੁਣ ਨਖੇਧੀ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਾਂ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪੱਖ 'ਚ ਰਹਿਣ, ਵੱਖਵਾਦ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਨ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ, ਪਰ ਉਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਗੀ ਸੁਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਜਵਾਬ ਨਾ ਦੇਣ ਦੀ ਦਲੀਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਬਰਖਾਸਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਔਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਪਾਰਟੀ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਕਾਫੀ ਪੁਰਾਣੇ ਵਿਵਾਦ ਵੀ ਛੇੜਨੇ ਔਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵੀ ਕੁਝ ਗੁੱਝੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਜ ਇਸੇ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਹੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਵੀ ਨੇ, ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੱਬਰ ਜੀ ਦਿੱਲੀ ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਬੱਬਰ ਜੀ, ਪਾਰਟੀ ਬਰਖਾਸਤ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਬਿਆਨ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਿਛਲੇ ਵਿਵਾਦ ਕਾਫੀ ਉੱਠ ਰਹੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਡੇਰਾ ਸਿਰਸਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੋਏ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੋਏ, ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਵਾਦ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਉਠਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਸੇਵਾ ਝੋਲੀ ਪਾਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਔਰ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਜੁੜਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸੰਗਤ ਉਹਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸੰਗਤ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਸਮਾਂ ਆਉਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮਾੜਾ ਸਮਾਂ ਆਉਂਦਾ, ਉਹੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਬੀਬੀ ਜਗੀਰ ਕੌਰ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਨੇ, ਚਾਰ ਵਾਰ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਉਹ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਉਹ ਹੋਰ ਬੜੇ ਲਾਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਏ ਨੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਡੇਰਾ ਸਿਰਸਾ ਔਰ ਫਲਾਨਾ ਔਰ ਗੁਜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੁਜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹੀ ਹਾਲ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਤਿੱਕਰ ਤੇ ਸਰਦਾਰੀਆਂ ਲਈਆਂ, ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਬੱਤੀਆਂ ਵਾਲੀ ਗੱਡੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ, ਮੰਤਰੀਆਂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਲਿਆ, ਅਹੁਦਿਆਂ ਮਾਣੇ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰਾਈਆਂ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸਹੀ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਹ ਜਿਹੜਾ ਦੂਜਾ ਲੱਭਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਇੱਕਦਮ ਮਾੜੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਤੋਂ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ। ਬੱਬਰ ਜੀ, ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪ੍ਰਬੰਧ ਸਹੀ ਚਲਾਇਆ, ਉੱਥੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਹੇਰਾ ਫੇਰੀ ਹੈ ਜੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ, ਕਿ ਕਮੇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮੰਨ ਕੇ ਰਾਜੀ ਨੇ ਔਰ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਖਾਸਤ ਕਰਾਇਆ ਤਾਂ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਕਮੇਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਹੀ ਬਣਾਈ ਸੀ ਅਤੇ ਅੱਜ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿਣਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਰਹੀ ਗੱਲ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਸਰਦਾਰ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਧਾਮੀ ਜੀ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਦੇਸ਼ ਨੇ, ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਸਦੇ ਸਿੱਖ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਡਵੋਕੇਟ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਧਾਮੀ ਜੀ ਦੀ ਜੋ ਸੋਚ, ਇੱਕ ਸੁਚੱਜੀ ਸੋਚ, ਇੱਕ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਸੰਗਤ ਪਸੰਦ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਉਜਾਗਰ ਕਰਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਕਾਰਜਾਂ ਨੂੰ ਸੰਗਤ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਨੇ, ਦੁਨੀਆ ਭਰ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ੋਭਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਰਹੀ ਗੱਲ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਕਮੇਟੀ ਦੀ, ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਕੌਮੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ। ਕਮੇਟੀ ਇਹ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲੇ ਬਣ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਕਮੇਟੀ ਹੁਣ ਬਣੀ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੜੇ ਸਟੈਪ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਕਦਮ ਚੁੱਕ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਜਾਏ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਨ ਦੇ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਗੱਲ ਨਾ ਲਾਉਣ ਦੇ। ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸ਼ਲਾਘਾਯੋਗ ਉਪਰਾਲਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਕੀਤਾ ਜੀ। ਔਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਉਸ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਥਾਪ ਗਏ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਕੀ ਦਿੱਕਤ ਕੀ ਹੈ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਚੁਣਿਆ ਜਾਏ, ਤਾਂ
कारण की रहे ने कि उन्होंने क्यों नहीं हुण प्रधानगी दित्ती। मैं समझदा कि गुरु घर की सेवा करन दा मौका हर बंदे नूं मिलना चाहिए और खासकर उस बंदे नूं ते दोबारा दोबारा रिपीट होना ही चाहिए जिहड़े उस कारजा नूं चमका के जिहड़े कारजा प्रति चंगी सोच रख के संगत दे हवाले करे उन्हूं रिपीट जरूर होना चाहिए। इन्हां चीज़ां नूं मुख रखदे आ बीबी जगीर कौर चार बार प्रधान रहे ने, ठीक है। उस तो बाद उन्होंने क्या कौमी प्रधान सरदार सुखबीर सिंह बादल साहब तो मंग रखी उन्होंने कि मैं दोबारा सेवा दी जाए। मैं समझदा कि सेवा का मौका धामी साहब की अज एक सत्कार जो उन्होंने वो अज दुनिया कर रही है जिस करके उन्होंने रिपीट होना चाहिए पहली गल। दूसरी गल उन्होंने एक बयान बड़ा चल रहा सीगा कि प्रधान जड़े ने लिफाफे चो निकलते हैं। मैं समझदा कि यदा मतलब चार बार जो तो प्रधान बने वो भी लिफाफे चो निकले से उदो लिफाफा पसंद सीगा अज लिफाफा माड़ा हो गया। लिफाफा वो होंदा जिहड़ा घरों आदेश निकल गया तो ओके पार्टी वालों श्रोमणी अकाली दल वालों हर वार एक जिहड़ा कैंडीडेट है उन्होंने अनाउंस किया जाता है तो जो पार्टी वालों अनाउंस किया जाता है तो पार्टी अपने कैंडीडेट वास्ते तो जोर लाऊगी ना जी। वो जोर लाउंदी है प्रधान बनाउणा हाउस का काम है। हाउस के वोटा पैंदियां उत्थे सरदार सुखबीर सिंह बादल साहब नहीं जाते वोट पाउण लई ना उत्थे चिट्ठी करते ने ना लिफाफा खुलदा है उत्थे वोटा पैंदियां ने वोटा पै के हाउस जिहड़े एस जी पी सी के मैंबर ने वह प्रधान चुनते हैं तो प्रधान की सेवा मिलती है। पार्टी के कैंडीडेट होंदे ने अज गल्लां मैं फिर उही गल है अज उन्हां नूं श्रोमणी अकाली दल भी माड़ी लगेगी आने वाले दिनों च उन्हां दे सारे फैसले भी माड़े लगनगे। जदों उन्होंने लाहा लिया उदों मैनूं समझ आनी चाहिए है कि उन्होंने उदों बोलना चाहिए सीगा जदों वो लाहा लै रहे सी पार्टी का नहीं। अज तो वो साफ कह रहे हैं डेरा सिरसा नूं उदों ही नत्थ पा लेनी चाहिए सी इन्हां दी सारी गलती है जी नहीं तो इन्ना होना नहीं सी अज उन्हूं पेरोलां मिल रही ने सब इन्हां दी गलती हैगी है। होर जिन्ने भी विवाद होए ने श्रोमणी अकाली दल की जो सरकार रही है पंजाब दे विच वो सारे ठीकरे जड़े हैं हुण श्रोमणी अकाली दल ते भन्ने जा रहे हैं। मैं आप जी नूं दस देना चाहुंदा कि श्रोमणी अकाली दल जो अज इतिहासक चोण होनी है क्योंकि यह इतिहासक चोण मैं इस करके कह रहा कि इस चोण पिछे अज कितें भारत की सेंटर सरकार कांग्रेस सरकार पंजाब की आम आदमी पार्टी और जिथे तक ऑडियो लीकेज हुई ने हरियाणा के मुख्यमंत्री खट्टर साहब सारे एक तरफ चल रहे हैं कि किसी भी तरीके श्रोमणी अकाली दल नूं और श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी जो सिख पंथ की सुप्रीमो है उन्होंने ढाल लाने क्योंकि ढाल लाने दे विच साढ़े ही कुछ सिख उन्हां दी सपोर्ट कर रहे हैं। जिस तरह कि दिल्ली कमेटी देखो श्रोमणी अकाली दल के नाँ के उत्ते जित के सारी कमेटी आउंदी है और रातों रात प्रधान बदल जाते हैं रातों रात श्रोमणी अकाली दल माड़ी हो जाती है। इस तरह दूसरी ढा हरियाणा कमेटी बनाई हजूर साहब बोर्ड ए धीरे धीरे साडे वर्गे कुछ जेडे पगधारी सिख ने ना जेडे वो उन्होंने मौका दे रहे हैं चढ़ाई करने वास्ते लेकिन कौम सुती नहीं हुई कौम जागी हुई है। यहोजा कार्ज नहीं हो देंगे बिल्कुल भी जेडे विक गए ने जिन्होंने अपना जमीर वेचता है उन्होंने मुबारक उन्होंने हिसाब गुरु साहब लैणगे लेकिन श्रोमणी कमेटी ढा लाने वास्ते अज बीबी जगीर कौर जिस तरह कि लालपुरा जी की ऑडियो जी लीकेज होंगी है कि मैंबरों लालच भी दिते जा रहे हैं और कितना कितने धमकाया भी जा रहा है तो यह एक बड़ी मंदभागी गल है कि केंद्र दियां सरकारां या स्टेटां दियां सरकारां रिलीजन रिलीजन कम्मा कारजां दे विच अगर दखल देनगियां आने वाले समय च उन्होंने यह चीज़ों का फेस करना पेगा और जवाब भी देना पेगा। बबर जी एक सवाल यह है कि जदों भी कोई इस तरीके की गल बनती है पार्टी तो कोई वक् होकर चलना चाहता है या उसकी कोई गल नहीं मनी जाती अहुदा नहीं मिलता तो फिर अकाली दल क्यों इस तरीके के जिहड़े अकाली दल ते सवाल उठते हैं कि परिवार का कब्जा है इस तरीके की फिर हर कोई लीडर इस तरीके की गल क्यों करता क्योंकि उन्होंने भजन वास्ते राह चाहिए होंदा एक तो उन्होंने भजन वास्ते राह चाहिए होंदा दूसरा पब्लिक नूं दसन वास्ते जी मेरा जमीर जाग गया और तुहाडा जमीर उदों क्यों नहीं जागया जदों तुसीं पिछले दो साल पाँच साल दस सालों तो लाहा लै रहे सीगे जदों लाहा लैना बंद हो गया या तुहाडियां मंगां मन्नियां बंद हो गईयां तो श्रोमणी अकाली दल माड़ी हो गई। और जी एक खास गल होर भी है कि जिस तरीके नाल तुहानूं पता कांग्रेस का भारत जोड़ो अंदोलन चल रहा कल महाराष्ट्र के राहुल गांधी पहुँचते हैं तो उन्होंने पोशाक पवा के पग बन्न के सन्मान किया जबकि वह माण पंथक शख्सियतों या धार्मिक संस्थावां दे संबंध रखने वाले नुमाइंदे ही दिता जाता 84 भुल गए अज उत्तर दे सिख और दूसरे पासे इंदौर की गल जिस तरह सज्जन कुमार नूं अंदर कराया इन्नी मेहनत मशक्कत दे नाल इन्ने साल भटकण तो रुलण तो बाद ते कमलनाथ का उत्थे इंदौर दे विच सन्मान कर देना ये दोनों मैटर किस तरीके नाल देखदे हो कि इन्हां जिहड़ियां कमेटियां ने इन्हां ते भी नत्थ पाउणी चाहीदी है।
मैं समझदा नथ नहीं पानी चाहिए इन्हां दे खिलाफ इमीजिएट कौम नूं एक्शन लेना चाहिए श्री अकाल तख्त साहब नूं एक्शन लेना चाहिए। मैं धन्नवाद करदा पंथ के महान कीर्तनीए भाई मनप्रीत सिंह कानपुरी जी का जिन्होंने स्टेज के उत्ते बैठ के एक लालच तो एक निजी स्वार्थ तो उठ के गुरु ग्रंथ साहिब महाराज नूं और पंथ नूं उपर रख के उन्होंने स्टेज तो ही उत्थे बैठी संगत नूं लताड़िया उन्होंने कि क्यों सजाइया जो सिर के उत्ते पग्गां ला के रख दिओ भुल गए जे गलां च टायर पा के साड़े गए सीगे भुल गए साडे घर दीआं धीआं भैणां दीआं पता रोलियां गईआं सीगीआं अज तुसीं उन्हां लोकां नूं मान दे रहे हो। मैं उन्हां दा जिथे धन्नवाद करदा उत्थे ही अपनी पूरी सिख कौम नूं एक हथ जोड़ के बेनती करदा पिछले कई चिरियां तो मैं बेनती ला रहा संगत नूं हुण जागना पैणा है। जे संगत नहीं जागेगी जे संगत उस लीडर नूं जिहड़ा गलत कार्ज कर रहा उन्हूं गलत कहन दी हिम्मत नहीं रखेगी उन्हां दा वादा जिहड़ा है ना गलत कार्जां दे विच वधदा जाएगा। जे संगत चुप रहेगी तो इहो जे कार्ज जिहड़े ने हुंदे रहणगे इहनूं नकेल पाउण लई पहलां संगत नूं अगे आना पेगा उस तों बाद श्री अकाल तख्त साहब जिहड़ा इहदे ते बंदी कारवाई सख्त तों सख्त कारवाई इहनां दे उत्ते कीती जावे। धन्नवाद बब्बर जी गलबात करने लई। सो इस सन सुखविंदर सिंह बब्बर जी जो साडे नाल खास गलबात करके सवालों के जवाब दे रहे सन। कैमरा पर्सन रविंदर सिंह दे नाल दविंदर सिंह डीफाई चैनल पंजाबी दिल्ली। होएगी किसानां दी गल नवी खेती मशीनां बीजां ते बागां दी गल लेके चलांगे तुहानू रंगले पंजाब दे खेतां वल। देखना ना भुलना साडा खास प्रोग्राम फार्मिंग विद अमरजीत वड़ैच सोमवार तो शुक्रवार सवेरे 7:30 D5 चैनल पंजाबी ते। की हुंदी है जमाबंदी किवें बनदी है वसीयत जमीन जायदाद दे हर मसले ते करांगे चर्चा। देखना ना भुलना साडा खास प्रोग्राम नायब तहसीलदार .com D5 चैनल पंजाबी हुणे सब्सक्राइब करो बैल आइकन ते क्लिक करो।